सारा सूरज लगा के टांग आसमान से मार छलांग उड़क उड़क कर उधम चौकड़ी धरती पर कर गए प्रस्थान चटोरा कुमकुम हिचक धमक तीरंदाज करन करन दुश्मन हाँ हाँ कर गावे काप काप कर गाए कुम करन है सबके प्यारे हर वाक के तारे है दोस्त हमारे चलो मिलके पुकारे कुम करन श्रीमान अजीनोमोटो फुजीकावा की 24 सालगिरह में शामिल होकर हमें बहुत खुशी हुई और हमने सुना है कि आज तो आपको एक सोने की तलवार भी पेश की जाएगी। सोने की तलवार? हाँ? ये तलवार लेकर सोते हैं क्या? मुझे तो सुनकर ही नींद आ गई। पीटू, तुझे खाने और सोने के सिवा कुछ सूझता भी है क्या? श्रीमान मोटो, इतनी खुशी का अवसर है पर आप फिर भी खुश नहीं लग रहे हैं, बात क्या है? ठीक कहा आपने कबीरा, दरअसल आज से 10 साल पहले आज ही के दिन मुझे फुजीकावा का मुखिया बनाया गया था। पर मेरा भाई अजीना मोटा खुद मुखिया बनना चाहता था। जब गांव के बड़ों ने उसकी बात नहीं मानी तो उसने गांव भर में तबाही मचा दी। मुझे अजीना मोटा को गांव से हमेशा के लिए निकालना पड़ा और मैं फुजीकावा का मुखिया बन गया। दोनों भाई साथ साथ कितने मजे करते थे। बचपन में मोटा भी कुंभ की तरह ही खाता था और आज वो हाथी से भी विशाल हो गया है। Huh?
मेरे भाई, मुझे पता था कि एक दिन तुम जरूर वापस आओगे। मैं यहाँ तुम्हारे लिए नहीं आया मोटो, मैं फुजीकावा पर राज करने आया हूँ। 10 सालों में मैंने वो शक्ति हासिल कर ली है जो इस दुनिया में किसी के पास भी नहीं। जादुई गुदगुदी, ठीक पहचाना तुमने, और अब मैं अपना सिंहासन वापस हासिल करूंगा। अब मेरी बारी है। अरे वाह, ये तो मैं भी कर सकता हूँ। कद्दू, ये तो एकदम गद्दे जैसा मुलायम है। तारा, अरे कुंभ के बच्चे, पूरी लड़ाई खत्म होने के बाद उठेगा क्या? कद्दू, जल्दी से कुंभ के लिए कुछ खाना ढूंढो, मैं तब तक तारा की मदद करता हूँ। मोटा, मोटा मेरे भाई, उस बच्चे को छोड़ दो। तारा, तू ठीक तो है ना? मैं तो ठीक हूँ, पर कुंभ कहाँ है? अब ये कहाँ से आ गया?
मोटा लड़ना है तो मुझसे लड़के दिखा। तुझे तो मैं मसल के रख दूंगा लड़के। इसे जाने दो बच्चों, आखिर ये मेरा भाई है। मैं नहीं चाहता कि इसे कोई तकलीफ हो। मोटू मेरे भाई, शक्ति के अहंकार में मैं अपने आप को भूल गया था, मुझे माफ कर दो। फुजिकावा की गद्दी तुम संभालो मेरे भाई, मैं वापस जंगल में चला जाता हूँ। एक मिनट, हमारे पास एक तरकीब है। तरकीब? आज से फुजिकावा के दो मुखिया होंगे, मैं गांव की देखभाल करूंगा और मैं गांव की रक्षा करूंगा। तुमने मिलजुल कर रहने की नई राह दिखाई है मेरे भाई। करण, मेरे भाई।